جناب ویبوتی بنائی سرائی صاحب جناب اللہ جعفری صاحب پروفیسر علی احمد قادری صاحب پروفیسر عباس غزالی صاحب سعید مہدی صاحب پروفیسر فضل امام صاحب پروفیسر خلیل بیگ صاحب پروفیسر الدین صاحب راکیش جی سبھی اکبر صاحبہ مسر جمال صاحب پرویز ملتانہ صاحب خواتین حضرات بہت سی باتیں کیفی صاحب کی شخصیت اور شاعری کے بارے میں ہوئی. ہم کیفی صاحب کی شاعری کے بارے میں اور مخصوص مقالہ ہم نے فاطمی صاحب کو سنا جنہوں نے ان کی شخصیت اور ان کی شاعری کا بڑی خوبصورتی سے احاطہ کیا اور اس کی درجہ بندی بڑی بات ہے اس درجہ بندی کی جس کے تحت ہم کیفی آدمی صاحب کی شاعری کا مطالعہ کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ زمانہ رومانی تحریک سے لے کر انقلابی تحریک تک تو ایک بڑا سفر ہے شاعری کا جو کیفی آدمی صاحب نے پورا کیا. یعنی ابن بنت مریم گنگنائے جا سے لے کر اور رام کے دوسرے بنواس تک شاعری کتنے نشے و فراز سے گزری, کن حالات سے گزری, آج سوال پیدا ہوا. میں ان کی شاعری پر تبصرہ نہیں کروں گا, لیکن ایک سوال پیدا ہوا فاطمی صاحب سے لے کر اور بعض دوسرے لوگوں نے بھی سوال کو اٹھایا کہ یہ شاعری کس کا جو ایویلویشن ہے وہ کیا ہمارے ناقدین کر سکے یا نہیں کر سکے. بنیادی چیز ہے کہ ہم نے کیا انصاف کیا ان شعرا کے ساتھ جنہیں ہم ترقی پسند شعرا میں شمار کرتے ہیں, یا جنہیں ہم احتجاجی شاعر کہتے ہیں, یا جنہوں نے ملک کی خدمت صرف الفاظ سے اور اپنی عشقیہ شاعری سے زبان کی خدمت نہیں کی بلکہ ملک کی خدمت کی ایک طرح سے اپنے قلم سے اور اپنی زبان سے اور اپنے الفاظ سے اور اپنی شاعری سے اور اپنے افسانوں سے. یہ ایک بڑی بات ہے اور یہ ایک سوچنے کی بات ہے, کیا اس طرح کی شاعری یا ایک عہد کی اس شاعری کی کوئی اہمیت ہے یا یہ شاعری ختم ہو جاتی ہے. میں ذرا سے آپ کو پیچھے لے جانا چاہوں گا. شاید ہم تھوڑے سے ترقی پسندی کے تعصب سے نکل کے اس کو دیکھیں اور پھر سوچیں کہ واقعتاً کیا اس شاعری کی کوئی اہمیت ہے. آئیے سودا کی بات کریں, شہر اشوک کی بات کریں. شہر اشوک کیا ہے, سودا کی شاعری کیا ہے, غزل سے نکل کر دیکھیے. آئیے حجو اسب دیکھیں. حجو اسب جب ہم پہنچتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے کی فوج کی حالت کیا تھی. یعنی جہاں تلوار اور گھوڑا فوجی کی شان تھی, مردانگی کی علامت تھی, وہاں عالم یہ ہے کہ جب وہاں موقع پڑا اور ضرورت پڑی اور گھوڑے نے چلنے سے انکار کر دیا تو سپاہی نے بغل میں گھوڑا دبایا اور بھاگا. یہ اتنا بڑا طنز ہے کسی عہد کے بھی نہیں. آپ بالکل تاریخ کو فراموش کر دیجیے, لیکن آپ صرف اسی کو دیکھیں گے تو آپ کے سامنے وہ تصویر آ جائے گی جو پوری زوال کی علامت ہے اس عہد کی, پورے زوال کی علامت ہے. کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت. شہر کا نظام کیسا ہے, یہاں ایک بہت بڑے پولیس آفیسر کھڑے ہیں, میں بھی ایک بہت بڑے پولیس آفیسر کا حوالہ دینا جا رہا ہوں جو اس زمانے میں پورے دلی کا کوتوال تھا, شہیدی فولاد خان. آج بھی دلی میں محلہ ہے
शैली महल का, इतना जबरदस्त आदमी था। सौदा लिखते हैं कि उसके चोरों से सांठगांठ है, रात भर चोर चोरी करते हैं, सुबह उसके साथ हिस्सा बांटते हैं। ये आलम उस जमाने की सामाजिक कैफियत का था। आज हमारे लिए सौदा का ये कलाम सिर्फ एक तारीखी हैसियत नहीं रखता, एक अदबी हैसियत भी रखता, और हम उसे निसाब में पढ़ाते। फिर तरक्की पसंद शायरी के साथ ये तासुब क्यों? जब हम सरदार जाफरी का जिक्र करते हैं, जब हम नियाज़ हैदर का जिक्र करते हैं, जब हम कैफी आजमी का जिक्र करते हैं, तो कहीं से न कहीं से यह आवाज आती है कि ये भी कोई शायर। लेकिन ये हम शायद इंसाफ नहीं करते, अदबी दयानतदारी से हम बात नहीं करते, इसलिए कि ये शायरी अपने अहद की शायरी, अपने अहद की तस्वीर कशी है, अपने अहद और अपने जमाने का हाल है। तो सबसे बड़ी बात ये है कि जहां पर अपने अहद से शायरी अलग हो जाती है, वहां सिर्फ जबानदानी की शायरी रह जाती है, और जब वो शायरी अपने अहद के साथ चलती है तो वो जिंदगी की शायरी कहलाती है। इसलिए इस तरह से हम देखते हैं कि फर्क क्या है दोनों में इजहार और बयान का फर्क। फर्क ये है कि अगर हमने अपने जमाने के हालात को बयान किया, हम चाहे कैफी की शायरी देखें, चाहे सरदार जाफरी की, चाहे नियाज़ हैदर की, मैं सारे लोगों का नाम इसलिए नहीं ले रहा हूँ कि ये तीन आदमी ऐसे हैं जिनकी शायरी में ज्यादा नारे हैं, लेकिन क्या इन तीन आदमियों की शायरी में कहीं भी किसी जमालिया की कदर की कमी दिखलाई देती? कहीं भी जमालियाती या शेरी जमालियात का दामन इनसे छूट गया? हम समझते हैं कहीं नहीं। उसकी बुनियादी सबब है, आज का शायर चाहे वो जदीद शायर हो और चाहे जो जिस चीज का दावा करता हो, उसके बाद वो जमालियाती अवतार नहीं है, वो शेरी जमालियात नहीं है। लेकिन उनके यहाँ चाहे सरदार हो, चाहे कैफी हो, चाहे नियाज़ हैदर हो, चाहे कोई शायर, शेरी जमालियात से अलग उनके यहाँ कोई चीज नहीं है, उनके हाथ से शेरी जमालियात का दामन नहीं छूटता। उसका बुनियादी सबब यह है कि उनकी जहनी तरबियत, उनकी शेरी तरबियत जो है वो क्लासिकियत के परतों में हुई, क्लासिकियत के साये में। बुनियादी चीज यह है कि क्लासिकियत के साये में हुई है, इस वजह से वो कुछ भी कहें तो उनका इस्तियारा, उनका कराया, उनकी रियायत जो है वो शायरी को, चाहे वो रोमानी शायरी हो, चाहे वो इंकलाबी शायरी हो, आप ये महसूस करेंगे। मैं एक मिसाल देता चलूँ यहाँ पर, एक बहुत छोटी सी मिसाल है, ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करूँगा। एक नज़्म है उनकी, पुरानी नज़्म है, और उसका उन्वान है आंधी। आंधी अल्फाज देखिए कि उस आंधी की जो भी कैफियत, अगर आपके तजुर्बे में कभी जिंदगी में कोई आंधी आई है और आपने देखा है हवाएं किस तरह से चलती हैं, जमीन से उगबार किस तरह से उड़ता है, क्या सूरत पैदा होती है, क्या हलचल होती है, क्या परेशानी होती है, क्या दुश्वारी होती है, अगर वो आपके जहन में है तो आप इन अल्फाज को जो कैफी ने इस्तेमाल किए हैं देखिएगा, और उसके बाद फिर एक उसकी तरफ इशारा करता हूँ। मचलती झूमती हलचल मचाती, तड़पती शोर करती दिल हिलाती, गरजती चीखती फितने उठाती, कयामत को जगा कर ला रही है, उठो देखो वो आंधी आ रही है। भड़कती आतशे सोजा की सूरत, लपकती शोलाए पर्रा की सूरत, उबलती बहरे बे पाया की सूरत, उबल कर सर पे आई जा रही है, उठो देखो वो आंधी आ रही है। अब यहाँ के ऊपर कैफियत, जहाँ तक आप क्लासिक की शायरी को देखें तो जहाँ तक अल्फाज का इस्तेमाल है, शायर ने क्लासिक अंदाज से अपनी पूरी शायरी को रचा है और एक आंधी की पूरी कैफियत को बयान करने की कोशिश की है, जिसमें उसकी चाल, उसकी रफ्तार, उसकी हैबत, हर चीज़ है। लेकिन सिर्फ एक लफ्ज़ को इस्तियारा, उस इस्तियारे को देखिए कि ये आंधी जो है वो है क्या। दूसरी जंग अजीम है, ये नज्म है कब की?
एक जरा सा इशारा सिर्फ आपके आंधी के लफ्ज को अगर देखें तो ये दूसरी जंग अजीम जो फैलती जा रही है, जो बढ़ती जा रही है, जो हमारे सरों पर आ रही है, और रोज ये आता है कि वो हिटलर फुला जगह चाय पियेंगे और हिटलर फुला जगह पहुंच रहा है और आप फुला जगह पहुंच, ये सारी कैफियत जो है, ये जो है वो जंग की जो हमारे सामने है वो इस आंधी से उन्होंने डिपिक्ट करने की कोशिश की है, अगर आप इसको एक इश्तेहारे के शब्द में देखें तो। जहां पर ये क्लासिकियत और जमाना और हाल मिलता है, जहां शायर का अपना जो क्राफ्ट्समैनशिप है, जो उसकी फनकारी और जो उसकी हुनरमंदी है, ये हुनरमंदी और ये फनकारी जबान के साथ जब मिलती है तो जो चीज तखलीक होती है और जो चीज वजूद में आती है वही फन कहलाती है, चाहे आप उसको जिंदगी के हालात में देखें और चाहे उसको आप इंकलाब की तहरीक में देखें। आप मीर के इस शेर को भी नहीं काट सकते हैं कि शाह के कोहले जवाहिर थी खाके पाजिन की, उन्हीं की आंखों में फिरते सराइयां देखी, एक जमाने की तारीख है, एक जमाने का एहतजाज है एक तरह के कि क्या सूरत हाल थी। तो ये जो, लेकिन सवाल यही है, एक इजहार की कैफियत और वो क्राफ्टमैनशिप है या नहीं है। अगर आपके पास इजहार की सलाहियत ही नहीं है तो शायरी जो है वो शायरी नहीं होगी, चाहे वो लेबल उस शायर के ऊपर तरक्की पसंदी का लगा हो, चाहे जदीदियत का लगा हो, चाहे क्लासिकियत का लगा हो। हमने बहुत से क्लासिकी शायरों को नजरअंदाज कर दिया है, जहाँ शायरी बिल्कुल बहरोकाफिया और लतीफ के साथ बंधी टकी हुई शायरी, लेकिन बुनियादी तौर पर कोई फिक्र उसके अंदर नहीं, हमने उनको नजरअंदाज कर दिया। लेकिन हमने देखा कि इन शुआरा के यहाँ, चाहे वो जमाने मिस्र नियाज़ हैदर की नज्म हो और चाहे दूसरा बनबास और इस तरह की दूसरी नज्में कैफी भी हो, अगर आप देखेंगे तो आपको वो अदबी हुस्न, वो महासिन भी आपको उनकी शायरी में मिलेंगे, और उसके बाद वो जो कहना चाहते हैं, जो पैगाम पहचानना चाहते हैं, जो बात देना चाहते हैं, जिस तरफ ये रुजू करना चाहते हैं, वो भी आपको उसी तरह से नुमाया मिलेंगे। तो सबसे बड़ी चीज यही है कि कैफी के यहाँ जो शायरी है वो इसीलिए उम्मीद और रजाइयत की शायरी है, इंसानी दर्दमंदी की शायरी है, और यही वजह है कि वो इंसानी दर्दमंदी जब हमारे इजहार की ताकत के साथ मिलकर वजूद में आती है, जब उसमें वो अदबी कैफियत और जमालियात है और शेरी जमालियात के साथ वो इंसानी दर्दमंदी हमारे सामने आती है, तो वो हमारे दिलों में उतर जाती है और वो हमारी जज्बात को छूती है और हम उस तक पहुँच सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि कैफी की शायरी, ये सवाल उठाना के तरक्की पसंद शायरों के साथ इंसाफ नहीं हुआ, ये इंसाफ नहीं हुआ इसलिए नहीं हुआ कि बाज लोगों ने तरक्की पसंद शायरी को कमतर दर्जे की शायरी समझा, इसलिए कि उसमें मकसद था। मकसद तो दुनिया की हर शायरी में है, क्या इश्क मकसद नहीं है? इश्क भी तो मकसद है, हम इश्क की शायरी को मकसदी शायरी नहीं कहते, हम महबूबा की तारीफ को तो मकसदी शायरी नहीं कहते। तो इस वजह से ये जो ये है, ये नहीं है कि बगैर मकसद की कोई चीज नहीं है, मकसदी शायरी है सब चीजें, और जब तक वो मकसद नहीं है तब तक शायरी का कोई जरूरत भी नहीं है। तो इस वजह से सवाल सिर्फ इसी का है कि हमें कितनी कुदरत है अपने इजहार पर, कितनी कुदरत है हमें जबान पर, और कितनी कुदरत है अपने तरीके पर और अपने फन पर, और क्या बात हम किस तरह से कर रहे हैं। तो जहाँ तक इन लोगों ने है, कैफी ने जहाँ तक अपनी शायरी को देखा, आप शुरू से देखिएगा एक अहद जो उनका रोमानी अहद है, एक उस रोमानी अहद के बाद फिर रफ्तार रफ्तार जब वो इंकलाब की तरफ आते हैं और तब्दीली की तरफ आते हैं और जिंदगी और जमाने की तरफ आते हैं, तब भी उनके यहाँ एक मकसद हर जगह हर नज्म में पोशीदा मिलेगा, और कहीं भी किसी भी नज्म में, आज़ाद नज्म की हो, पाबंद नज्म हो, किसी तरह की नज्म, मुसद्दस के फॉर्म में हो, हर नज्म में उनके यहाँ आपको वो क्लासिकी रवाबित, वो इजहार की पर उनकी कुदरत, और वो अपने मकसद, अपना अपना नजरिया, अपना अपना तसव्वुर जिंदगी का, वो हर जगह आपको नुमाया मिलेगा। मैं समझता हूँ ये बड़ी बात है, और इसीलिए आज हम उनकी पैदाइश के 100 साल मना रहे हैं और उनको याद कर रहे हैं, और आइंदा भी इन तमाम शुआरा को इसी तरह से याद किया जाएगा।
Bon, prochain.